बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल चिंटी मिंटी स्टोरीज़। जिस औरत के बाल काले होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा नाज़ों में पली होती है। जिस औरत के बाल भूरे होते हैं इसको घर में बहुत प्यार मिला होता है। जिसके बाल छोटे होते हैं वो फैशनेबल होती है। जिस औरत के बाल वज़नी होते हैं इसका खाना पीना बहुत अच्छा होता है। जिस औरत के बाल सफ़ेद होते हैं वो नेक और पाकबाज होती है। ये सिर्फ हमारा ख्याल है, हमारा मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं है। इसलिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।